Hello student, my name is Bijan Kumar Patel and I am physics faculty in CLC. Today I will discuss the solution of NTSC stage first, and the code is of paper is 702B. So the first question is, if work force and time are represented by A, B and C respectively, then the term A, B, C will represent. So here A work, B force and C is time, and we can write work force into displacement, and the term is given A divided by B upon C. So it will be force displacement and force into time. So it will be equal to displacement divided by time, and it is velocity. So the correct answer is second. The next question is, the initial velocity of particle is 10 meter per second and it is moving with an acceleration of 4 meter per second square, and the distance covered by the particle after 2 second is. So here is given initial velocity u 10 meter per second and acceleration is 4 meter per second square and time is 2 second. So we can apply the equation of s equal to ut plus half at square. U is 10, t is 2 plus 1 by 2, a is 4 and it is 2 square. So 10 into 2 plus 8 and it will be equal to 28 meter. So the correct answer is 4, 28 meter. The third question is, unit of universal gravitational constant is. So here we can apply the gravitational force formula, F equal to G M1 M2 upon R square, and G will be equal to F into R square M1 M2. The unit of F is Newton and unit of distance is meter square and mass is kg square. So the correct answer is second option is correct. If the speed of wave is 350 meter per second and its wavelength is 100 centimeter, then the frequency of wave will be, we have to find the frequency of wave, and in this question given velocity of wave 350 meter per second and wavelength is given 100 centimeter. So we can convert in meter per second in meter, so it will be 10 to the power minus 2 meter, or it will be 1 meter, and we can apply the formula B equal to F lambda, B equal to 350 frequency F and lambda is 1, so F equal to 350 hertz. So the correct answer is second. The next question is, the wave having compression and rarefaction is known as. So this is wave is longitudinal wave type, have compression and rarefaction. The next question is, if distance between the two masses is doubled, then the gravitational force between them will be. So gravitational force between two masses is written by F equal to G M1 M2 upon R square. It is equation first, and in case second it is case first, and in case second the distance is doubled, so F2 G M1 M2 into 2 R square. It is equation 2, and if we solve
equation first and 2, then the f2 will be equal to fy4. So the correct answer is first option, 1/4. The next question is, focal length of lens is 25 centimeter in diopter, power of lens will be. So here the focus f is given 25 centimeter and we have to find power. So we apply the formula of power, 100 divided by f, and here we put the focus in centimeter. So power will be equal to 100 divided by 25 and it will be 4. So the correct answer is third option is correct. The next question, in the given ray diagram, correct relation for Snell law is given. So in this question, normal is here and the diagram is, student, in this question the angle is given at A, but in Snell law we consider the angle from the normal. It is normal, so angle of incidence I and it is R. This angle is given B. So I will be equal to 90 minus A and R equal to 90 minus B. And according to Snell law, let's suppose the refractive index N1 and N2. According to Snell law, N1 sin I, N2 sin R. So sin I sin R will be equal to N2 upon N1 and it is constant, and if we put the value of I, then it will be equal to sin 90 minus A and it will be sin 90 minus B. So the correct answer is third option is correct. Next question is, which term does not represent electric power? So the formula for power is P equal to BI, and we can write B equal to RI according to Ohm's law. So if we put B equal to RI in this, it is equation first and it is equation second. So the power can be written in another form, R I square, or power can be written as B square by R. So in this question we have to find the which is not represent the electric power. So correct answer is P equal to B upon I is not as a form of power. In the given circuit, the value of current I will be. So in this circuit, 3 ohm, 3 ohm and 3 ohm, these resistance are in parallel. So the combination of these resistance, the equivalent resistance of all these three resistance will be 1 ohm. And these 1 and 1 and 1, it will be 3 ohm. So the equivalent resistance of it will be equal to 1 ohm. So R equivalent can be written as 1 ohm, 1 ohm, 1 ohm. So it will be equal to 3 ohm, and the current is, the voltage supply is given as 6 volt. The current I equal to B upon R equivalent will be 6 by 3, 2 ampere. So the correct answer is third. Next question, unit of magnetic flux is Weber. Next question is, spring constant of a spring is K equal to 6. The spring constant given as K equal to 6 into 10 to power 3 Newton meter. And we have to find the work done.
and is given as stress by 10 to power minus 2 meter. So we can write work equal to half k x square, and it will be equal to 1 by 2 k is 6 into 10 to power 3 and x 10 to power minus 2 square. And if we solve this, then it will be equal to 10 to power 3, and it is 10 to power minus 4, 3 into 10 to power minus 1, and it will be equal to 0.3 joule. So the correct option is third. The next question is ratio of potential energy of body A and B will be. So student, in this question we choose the reference point at here. So the potential energy of A, we can write UA equal to MGH, and the potential energy of B will be equal to, the mass is 2m and g, and height is given 3/4h. So UB will be equal to 3/2mgh, and the ratio of UA upon UB will be equal to mgh 3/2mgh, and it will be equal to 2/3. Then correct answer is first. Thank you. Hello everyone, my name is Mahendra Chaudhary, chemistry faculty CLC Sikkar. आज हम NTSC 2019 में आए हुए सेट के पेपर को डिस्कस कर रहे हैं. इस सेट के पेपर में क्वेश्चन नंबर 14 to 26 केमिस्ट्री का पोर्शन है, जिसे मैं आपके सामने डिस्कस करने जा रहा हूँ. लेट स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 14. एग्जाम्पल ऑफ एन एलिमेंट अमंग द फॉलोइंग इज, ये थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन है. एलिमेंट सेम टाइप ऑफ एटम से मिलकर बने हुई स्पीसीज को एलिमेंट बोला जाता है. चार ऑप्शंस हैं, जिनमें से केवल एक ऑप्शन आयरन जो है वो सेम टाइप ऑफ एटम से मिलकर बना हुआ है. वाटर टू टाइप ऑफ एटम्स, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन. अमोनिया टू टाइप ऑफ एटम्स, नाइट्रोजन एंड हाइड्रोजन. सॉल्ट टू टाइप ऑफ आयंस. सो आंसर विल बी फोर्थ, आयरन. क्वेश्चन नंबर 15. एटोमिसिटी ऑफ ऑक्सीजन इन ओजोन मॉलिक्यूल इज, अगेन थ्योरी का क्वेश्चन है. एटोमिसिटी मीन्स नंबर ऑफ एटम्स प्रेजेंट इन ए मॉलिक्यूल ऑफ एन एलिमेंट. ओजोन का फॉर्मूला है O3, नंबर ऑफ एटम्स हो गए इसमें 3, दैट मीन्स आंसर विल बी थर्ड, 3. क्वेश्चन नंबर 16. नंबर ऑफ मोल्स प्रेजेंट इन 0.36 ग्राम ऑफ वाटर इज, नंबर ऑफ मोल्स का फॉर्मूला होता है मोल इजिकल्स टू ग्राम अमाउंट ऑफ गिवन कंपाउंड डिवाइडेड बाय मॉलिक्यूलर वेट. ग्राम अमाउंट गिवन है 0.36 ग्राम, एंड वाटर, वाटर का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला H2O और मॉलिक्यूलर वेट 18. सो डिवाइडेड बाय 18 एंड आंसर विल बी 0.02, दैट मीन्स आंसर 4. क्वेश्चन 17, इंफॉर्मेशन बेस्ड क्वेश्चन है, मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन. रेडियो एक्टिव आइसोटोप यूज्ड इन द ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर डिजीज इज, कैंसर डिजीज में कोबाल्ट 60 रेडियोथेरेपी में यूज किया जाता है, दैट मीन्स आंसर विल बी सेकेंड, कोबाल्ट 60. क्वेश्चन 18, इस क्वेश्चन पे 2018 में भी क्वेश्चन था कोऑर्डिनेशन से. द नंबर ऑफ कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड इन द स्ट्रक्चर ऑफ नाइट्रिक एसिड, द नाइट्रिक एसिड का स्ट्रक्चर है HON डबल बॉन्ड O और एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड ऑक्सीजन के साथ, दैट मीन्स नंबर ऑफ कोऑर्डिनेट बॉन्ड इज 1, आंसर विल बी सेकेंड, 1. क्वेश्चन नंबर 19, द पेयर ऑफ वैलेंसीज एग्जिबिट बाई टिन SN is, कार्बन फैमिली का एलिमेंट है टिन. SN a general electronic configuration NH2 NP2 and orbital configuration is this, that means ground state का orbital configuration है. ground state में ये दो covalent bond का formation करता है,
दैट मीन्स वैलेंसी इन ग्राउंड स्टेट इज टू एंड इन एक्साइटेड स्टेट वन इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड इन पी ऑर्बिटल एंड फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में इसका ऑर्बिटल कॉन्फिग्रेशन मिलता है एस वन एंड पी थ्री. दैट मीन्स फोर अनपेड इलेक्ट्रॉन फोर कोवेलेंट बॉन्ड वैलेंसी फोर. दैट मीन्स द पेयर ऑफ वैलेंसीज एग्जिबिटेड बाय टिन इज टू एंड फोर. आंसर विल बी फोर टू एंड फोर. क्वेश्चन नंबर 20. The conjugate bases of bromate acid H2O and HCl are respectively. Conjugate base acid base theory से ये question है. H2O self ionization. H2O के ionization से जो species मिलती है H3O plus plus OH minus. And HCl के ionization से species मिलेगा H plus and Cl minus. H plus donor species acid and H plus acceptor species base. किसी भी species का conjugate अगर find out करना हो तो H plus accept करके जो भी species बनाएगा X वो उसका conjugate acid और H plus removal से जो species बनेगी वो उसका बनेगा conjugate base. That means conjugate acid एंड कॉन्जुगेटिव बेस. कॉन्जुगेट एसिड में रेस्पेक्टिव स्पीसीज से एक एच प्लस आयन एक्स्ट्रा होगा और कॉन्जुगेट बेस में एक एच प्लस आयन कम होगा. एच टू ओ में से एक एच प्लस आयन कम हुआ ओ एच माइनस और एच सी एल में से एक एच प्लस आयन कम होगा तो सी एल माइनस. दैट मीन्स कॉन्जुगेट बेस रेस्पेक्टिवली आर ओ एच माइनस एंड सी एल माइनस. द केमिकल फॉर्मूला ऑफ प्लास्टर ऑफ पेरिस इज अगेन इंफॉर्मेशन बेस्ड मेमरी बेस्ड क्वेश्चन. हेमी हाइड्रेट ऑफ कैल्शियम सल्फेट इज नोन एज प्लास्टर ऑफ पेरिस. दैट मीन्स आंसर विल बी फर्स्ट. क्वेश्चन नंबर 22. द ऑक्सीडेशन रिएक्शन इन द फॉलोइंग केमिकल चेंजेस इज ऑक्सीडेशन मीन्स एडिशन ऑफ ऑक्सीजन रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन और removal of electron is known as oxidation reaction. First option addition of electron, second again addition of electron, third again addition of electron and fourth only ek option hai jisme removal of electron ka process ho raha hai, that means oxidation and answer will be fourth. Nitrogen plus hydrogen to form ammonia gas. Haber process ka ek chemical reaction diya gaya hai aur isme मॉलिबिडेनम के लिए इंफॉर्मेशन पूछा है कि मॉलिबिडेनम इन द अबव रिएक्शन इज. इस रिएक्शन में आयरन कैटलिस्ट की तरह बिहेव करता है और मॉलिबिडेनम कैटालाइटिक एक्टिविटी रिएक्टिविटी को इंक्रीज करता है. दैट मीन्स मॉलिबिडेनम एक्ट एज ए कैटलाइस्ट प्रमोटर. दैट मीन्स आंसर विल बी फर्स्ट मॉलिबिडेनम इज कैटलिस्ट प्रमोटर. क्वेश्चन नंबर 24. एलिमेंट हैविंग हाइएस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इन द पीरियोडिक टेबल इज अगेन इंफॉर्मेशन और मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन. फ्लोरीन इज हाईएस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट इन पीरियोडिक टेबल. इट मीन्स आंसर विल बी फर्स्ट फ्लोरीन. क्वेश्चन नंबर 25. फ्रियोन के नेमिंग से क्वेश्चन है ये. फ्रियोन मीन्स क्लोरोफ्लोरो डेरिवेटिव्स ऑफ हाइड्रोकार्बन इज नॉन एज फ्रियोन. फ्रियोन का नेमिंग रिप्रेजेंट किया जाता है फ्रियोन ए बी सी से. अगर उसका करेक्ट रिप्रेजेंटेशन देखें जो गिवन फॉर्मूला है द मॉलिकुलर फॉर्मूला ऑफ फ्रियोन 1-2 इज तो फ्रियोन 1-2 का करेक्ट रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए फ्रियोन 0-1-2. जो रिप्रेजेंटेशन है फ्रियोन की नेमिंग का उसमें ए रिप्रेजेंट करता है नंबर ऑफ कार्बन -1, बी रिप्रेजेंट करता है नंबर ऑफ हाइड्रोजन +1 एंड सी रिप्रेजेंट करता है नंबर ऑफ फ्लोरीन एटम. रिमेनिंग वैलेंसीज कार्बन की सेटिस्फाई करने के लिए क्लोरीन एटम यूज किया जाता है. तो इस फॉर्मूले के साथ में अगर कंपेयर किया जाए
तो कार्बन जीरो, दैट मीन्स सी माइनस वन इक्वल्स टू जीरो, दैट मीन्स सी इक्वल्स टू वन, मीन्स कार्बन होगा इसमें वन. नंबर ऑफ हाइड्रोजन प्लस वन को रिप्रेजेंट करता है बी. हाइड्रोजन का नंबर अभी वन दिया हुआ है, एच प्लस वन इज इक्वल्स टू वन, दैट मीन्स एच इज इक्वल्स टू जीरो, हाइड्रोजन जीरो होगा. नंबर ऑफ फ्लोरीन एटम को रिप्रेजेंट करता है सी, जो कि गिवन है टू, दैट मीन्स फ्लोरीन एटम्स हैं टू, और रिमेनिंग वैलेंसीज पे रहेगा क्लोरीन. तो कार्बन वन, दो वैलेंसी सेटिस्फाइड हो रहा है फ्लोरीन से, रिमेनिंग वैलेंसीज को सेटिस्फाइड करोगे क्लोरीन से, एंड आंसर मॉलिक्यूलर फॉर्मूला विल बी CF2Cl2, एंड आंसर विल बी सेकंड CF2Cl2. क्वेश्चन नंबर 26, क्वेश्चन इज द मोनोमर यूनिट्स ऑफ टेरिलीन पॉलीमर आर. मेमोरी बेस्ड इंफॉर्मेशन बेस्ड क्वेश्चन है. टेरिलीन पॉलीमर का मोनोमर यूनिट होता है टर्थैलिक एसिड, एंड टर्थैलिक एसिड का स्ट्रक्चर है बेंजीन 1,4 डाइकार्बोक्सिलिक एसिड. बेंजीन 1,4 डाइकार्बोक्सिलिक एसिड का कॉमन नेम टर्थैलिक एसिड. एंड सेकंड मोनोमर यूनिट होता है इसका एथिलीन ग्लाइकोल. एथिलीन ग्लाइकोल का स्ट्रक्चर एथेन 1,2 डाइओल का कॉमन नेम. इन दोनों मोनोमर यूनिट से कंडेंसेशन रिएक्शन के थ्रू H2O वाटर मॉलिक्यूल एलिमिनेट होता है और पॉलीमेरिक फॉर्म टेरिलीन मिलता है. दैट मीन्स मोनोमर यूनिट विल बी टर्थैलिक एसिड एंड एथिलीन ग्लाइकोल, एंड आंसर विल बी फर्स्ट. थैंक यू स्टूडेंट्स, गुड लक. हेलो स्टूडेंट्स, माई सेल्फ डॉक्टर आयुष पारिक, और आज हम करेंगे NTSC के पेपर का सॉल्यूशन. NTSC के दो पार्ट्स हैं, बॉटनी और जूलॉजी, और इसके क्वेश्चन नंबर है 27 से लेकर के 40 क्वेश्चन तक ये स्टार्ट हुआ है. तो इसमें सबसे फर्स्ट क्वेश्चन जो है 27th नंबर का, आप पढ़ सकते हैं, द हैबिटेट रिलेटेड विथ प्रेजेंस ऑफ संकन स्टोमेटा इन लीव्स इज. कहने का मतलब इस क्वेश्चन में पूछ रहा है कि संकन स्टोमेटा जो होता है वो किस हैबिटेट की लीव्स में पाया जाता है. संकन स्टोमेटा की ये विशेष बात होती है कि संकन स्टोमेटा एक्चुअली में, संकन स्टोमेटा एक प्रकार का एडप्टेशन है जिसके कारण क्या हो, वाटर लॉस कम से कम हो. और वाटर लॉस जनरली कहां पे होगा, कैसे एनवायरनमेंट में होगा, ज़ीरोफाइटिक एनवायरनमेंट में, यानी कि जो डेजर्ट के एनवायरनमेंट होते हैं वहां पर सबसे ज्यादा वाटर लॉस होता है. तो ये एडप्टेशन इस प्रकार की लीव्स जिनमें संकन स्टोमेटा हो वो जनरली कौन से प्लांट्स में हमें देखने को मिलेगी, ज़ीरोफाइटिक. तो कैसा एडप्टेशन हो गया, संकन स्टोमेटा क्या हो गया, एक प्रकार का एडप्टेशन हो गया जो किन लीव्स में मिलेगा हमें, ज़ीरोफाइटिक लीव्स में मिलेगा. फिर एक जनरल सा इंफॉर्मेशन वाला क्वेश्चन है, आपसे पूछा है माइक्रोन्यूट्रिएंट. माइक्रोन्यूट्रिएंट एलिमेंट इज, न्यूट्रिएंट्स को हम लोग दो भागों में डिवाइड करते हैं, एक हो गया मैक्रोन्यूट्रिएंट और एक हो गया माइक्रोन्यूट्रिएंट. मैक्रो जो ज्यादा अमाउंट में हमें रिक्वायर हो, और माइक्रो वो जो ट्रेस अमाउंट में हो, कम अमाउंट में हमें रिक्वायर हो. तो इसमें से साफ देख सकते हैं आप लोग नाइट्रोजन, जिंक, मैग्नीशियम, पोटेशियम. तो इसके अनुसार साफ पता चलता है कि जिंक एक माइक्रोन्यूट्रिएंट है एज कंपेयर टू अदर्स. ओके, तो राइट आंसर इज नंबर टू, जिंक. कोरोलाइड रूट्स, क्वेश्चन नंबर 29, कोरोलाइड रूट इज फाउंड इन. आपके सामने यहां पर चार तरीके के यहां पर प्लांट्स के बारे में यहां पे बताया गया है इसमें. तो कोरोलाइड रूट्स होती क्या है एक्चुअली, कोरोलाइड रूट्स एक्चुअली क्या है, ऐसी रूट्स हैं जिनके अंदर ब्लू ग्रीन एल्गी के साथ सिम्बायोटिक एसोसिएशन हो जाता है. सिम्बायोटिक एसोसिएशन का मतलब एक ऐसी दोस्ती जिसके अंदर ब्लू ग्रीन एल्गी क्या करती है, नाइट्रोजन फिक्स करती है इनके लिए. तो जो कोरोलाइड रूट्स होती हैं वो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं साइकस की. तो आंसर इसका जाएगा, कोरोलाइड रूट किसमें फाउंड होंगी, साइकस प्लांट्स में ये फाउंड होंगी. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा स्टूडेंट्स नंबर वन. फिर ये क्वेश्चन यहां से आप जो देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर 30, ये क्वेश्चन है मेडिसिनल प्लांट का. यहां पर ये पूछा जा रहा है कि द रूट ऑफ विच प्लांट इज यूज्ड एज ए मेडिसिन, यानी कि हम
कौन से प्लांट की रूट को एज ए मेडिसिन यूज करते हैं। चार ऑप्शंस यहां पे दे रखे हैं आपके सामने, कुरकुमा लौंगा, एलोवेरा, राउल वॉल्फिया सर्पेंटीना और पेपेवर सोमनीफेरम। इन चार प्लांट्स में से अगर आप जनरली देखेंगे, कुरकुमा लौंगा मींस हो गया लौंग जो घर में हम यूज करते हैं, कुरकुमा लौंगा में जनरली स्टेम अंडरग्राउंड स्टेम यूज होती है, एलोवेरा में स्टेम होगी और पेपेवर सोमनीफेरम में इनफ्लोरोसेंस यूज होगा। तो जैन रूट इन प्लांट्स में से जिसका रूट एज ए मेडिसिनल प्रॉपर्टी में यूज होगी उसका करेक्ट आंसर जाता है राउ वॉल्फिया सर्पेंटीना, जिसे नॉर्मली हम लोग सर्पगंधा भी कहते हैं। तो स्टूडेंट्स इसका आंसर 30 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3 राउ वॉल्फिया सर्पेंटीना। फिर यहां से क्वेश्चन नंबर 31 एक जेनेटिक से पूछा हुआ क्वेश्चन है जिसमें क्या पूछ रहा है, फिनोटाइपिक रेशियो ऑफ F2 जनरेशन इन डाई हाइब्रिड क्रॉस। तो स्टूडेंट्स आपको पता होना चाहिए कि फिनोटाइपिक जो रेशियो है F2 जनरेशन का वो सिंपल सा फिनोटाइपिक रेशियो होगा 9-3-3-1। और यहां पर चार ऑप्शंस में से फर्स्ट में जो दे रखा है 3:1 ये F2 जनरेशन का है फिनोटाइपिक रेशियो, पर किसमें, मोनोहाइब्रिड क्रॉस में। तो जो डाई हाइब्रिड क्रॉस है, डाई हाइब्रिड का मीनिंग हम यहां पर क्या ले रहे हैं, हम यहां पर दो कैरेक्टर्स को लेंगे और उसका जो फिनोटाइपिक रेशियो है यानी कि जितने प्लांट्स हमें दिखाई दिए उनमें से उनके फिनोटाइप के आधार पर जो हमारे सामने रिजल्ट निकल के आएगा जो कि क्लियर कट होता है, आंसर क्या जाएगा इसका 9-3-3-1। एंड द करेक्ट आंसर ऑफ 31 इज ऑप्शन नंबर 2 9-3-3-1। क्वेश्चन नंबर 32 हमारे सामने है, हाउ मेनी बायोडाइवर्सिटी हॉट स्पॉट्स देयर इन द वर्ल्ड। बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स का मीनिंग वो होता है ऐसी जगह पूरे वर्ल्ड में जहां पर हमें बहुत ही ज्यादा मात्रा में बायोडाइवर्सिटी देखने को मिलती है। बायोडाइवर्सिटी का मतलब हो गया वेरिएशंस, जिसमें काफी ज्यादा बायोलॉजिकल स्पीशीज एक पर्टिकुलर प्लेस में हमें देखने को मिलती है। तो पूरे वर्ल्ड के अंदर अगर हम बात करें तो बायोडाइवर्सिटी के हॉटस्पॉट्स पहले 25 थे, फिर 9 होकर के अब टोटल जो बायोडाइवर्सिटी के हॉटस्पॉट्स हैं वो हैं पूरे वर्ल्ड में 34। तो देन करेक्ट आंसर इज 4th। क्वेश्चन नंबर 33 को आप देख सकते हैं, ये एक राजस्थान का रीजनल क्वेश्चन है, पर्टिकुलरली फ्रॉम विच डिस्ट्रिक्ट ऑफ राजस्थान डिड चिपको मूवमेंट इन बिगिन। आप सभी ने कहीं ना कहीं पढ़ा होगा चिपको मूवमेंट बेसिकली किस चीज के लिए होता है। चिपको मूवमेंट है प्लांट्स को बचाने के लिए। चिपको मूवमेंट ओरिजिनल में इंडिया में कहां पे स्टार्ट हुआ था, जब उत्तराखंड उत्तर प्रदेश का पार्ट था, ये वहां से स्टार्ट हुआ था। और राजस्थान के अंदर इस तरीके का मूवमेंट स्टार्ट होता है जोधपुर से, जहां पे विश्नोई समाज के लोग इस तरीके को उन्होंने स्टार्ट किया चिपको मूवमेंट। जो प्लांट कट हो रहे थे वो प्लांट से चिपक गए और उनको उसको रेजिस्ट किया कि प्लांट्स को नहीं काटा जाए। तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा कि चिपको मूवमेंट राजस्थान में कहां से स्टार्ट हुआ, तो राजस्थान में स्टार्ट हुआ ये जोधपुर से। तो क्वेश्चन नंबर 33 का करेक्ट आंसर स्टूडेंट्स जाएगा फर्स्ट। यहां से पर्टिकुलरली जूलॉजी के क्वेश्चन स्टार्ट हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 34, द पार्ट ऑफ ह्यूमन ब्रेन विच कंट्रोल्स इनवॉलेंट्री एक्शंस इज। आप यहां पर ध्यान रखिएगा इनवॉलेंट्री एक्शंस के बारे में पूछा गया है। तो स्टूडेंट्स आपको जैसा पता होगा हमारे ब्रेन के 3 मेन पार्ट्स होते हैं, फोरब्रेन, मिडब्रेन और हाइंडब्रेन। फोरब्रेन के अंदर देखा जाए तो फोरब्रेन मेजरली वॉलेंट्री एक्शंस को कंट्रोल करता है। मिडब्रेन और हाइंडब्रेन की बात करें तो हाइंडब्रेन के वापस 3 पार्ट्स होते हैं, सेरेबेलम, पोन्स और मेड्यूला ओब्लेंगटा। तो इसमें से मेड्यूला ओब्लेंगटा जो हमारे हाइंडब्रेन का पार्ट होता है वो हमारे इनवॉलेंट्री रिफ्लेक्सेस जैसे कि रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर, आप देखेंगे कार्डियो एक्सिलरेटरी सेंटर, कार्डियो इनहिबिटरी सेंटर्स, ऐसे सेंटर्स जो हमारी बॉडी में होने वाली इनवॉलेंट्री एक्शंस को कंट्रोल करता है, वो कहां पे पाया जाता है, मेडुला ओब्लेंगटा में। और इनवॉलेंट्री का मीनिंग हो गया ऐसे एक्शंस जो हमारी कंट्रोल में, हमारे डायरेक्ट कंट्रोल में ना हो, यानी कि जैसे कि मैं जैसे कि अगर हम कोई भी स्केलेटल मसल्स का मूवमेंट करते हैं तो वो हमारे डायरेक्ट ब्रेन के कंट्रोल में होता है, बट हमारी कार्डिक रिदम हो गई, हमारी रेस्पिरेशन हो गया, ये डायरेक्ट हमारे वॉलेंट्री कंट्रोल में नहीं होते, हम इन्हें डायरेक्टली कंट्रोल नहीं कर सकते। तो ये इनवॉलेंट्री जो अपने आप ऑटोनॉमिक तरीके से कंट्रोल होते हैं उसके बारे में यहां पर बात की गई है। तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा 34 का ऑप्शन नंबर 3, मेड्यूला ओब्लेंगटा इज द करेक्ट आंसर ऑफ क्वेश्चन नंबर 34। द डिजीज कॉज्ड बाय प्रोटीन डेफिशिएंसी इन फूड, ये क्लियर कट इक्वेशन है। अगर आपने देखा होगा प्रोटीन डेफिशिएंसी के कारण, इन चारों ऑप्शंस को हम लोग देखें, नंबर 1 हो गया क्वाशियोर्कर, स्कर्वी, पेलाग्रा, रिकेट्स। इनमें से अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर है, जो किसकी वजह से होता है, प्रोटीन
की वजह से ये डिजीज होती है। और अगर इसके साथ में बात की जाए तो जनरली जो टर्म बहुत फेमस है आजकल पीईएम, प्रोटीन एनर्जी माल न्यूट्रिशन, तो मैरस्मस भी इसकी एक साथ वाली डिजीज है जो कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन दोनों की डेफिशिएंसी से होती है। और इसमें बात की जाए स्कर्वी की बात की जाए तो ये स्कर्वी जो होती है विटामिन सी की कमी से होती है, पेलाग्रा की बात की जाए तो नायसिन की कमी से होती है, और रिकेट्स की बात की जाए तो विटामिन डी की कमी से होती है। तो इसमें पूछा है किसके बारे में, प्रोटीन डेफिशिएंसी के बारे में, और प्रोटीन डेफिशिएंसी के हिसाब से आंसर हो गया इसका फर्स्ट, यानी कि 35 का आंसर हो गया 1। फिर से यहां पे बात की गई है कि आप देख सकते हैं द पार्ट्स ऑफ लार्ज इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन के पार्ट्स यहां पे हमसे पूछे जा रहे हैं। तो लार्ज इंटेस्टाइन के जो पार्ट होते हैं हमारी पूरी इंटेस्टाइन में, दो इंटेस्टाइन, दो पार्ट्स में हम लोग उसको मेजरली डिवाइड करते हैं। फर्स्ट हो गई स्मॉल इंटेस्टाइन, सेकेंड हो गई लार्ज इंटेस्टाइन। लार्ज इंटेस्टाइन की बात करें तो इसमें अगर देखते हैं फर्स्ट ऑप्शन डुडोनम इलियम कोलोन, डुडोनम इज नॉट ए पार्ट ऑफ लार्ज इंटेस्टाइन, इलियम इज ऑल्सो नॉट ए पार्ट ऑफ लार्ज इंटेस्टाइन, कोलोन इज ए पार्ट ऑफ लार्ज इंटेस्टाइन। एंड सेकेंड ऑप्शन में देखा जाए तो सीकम कोलोन रेक्टम, जो बिल्कुल ही सही ऑप्शन है। लार्ज इंटेस्टाइन के पार्ट्स भी कौन कौन से होते हैं, सीकम कोलोन रेक्टम। उसके बाद थर्ड ऑप्शन भी गलत हो जाता है, फोर्थ ऑप्शन भी गलत हो जाता है। DJICCR के नाम से आप इसको इजीली याद कर सकते हैं, डुडोनम जिजेनम इलियम स्मॉल इंटेस्टाइन एंड सीकम कोलोन रेक्टम इज ऑफ लार्ज इंटेस्टाइन। तो इसके हिसाब से सही आंसर 36 का जो करेक्टली हमें पता लग रहा है वो हो गया नंबर 2। 36 का आंसर हो जाता है स्टूडेंट्स नंबर 2। ये बहुत ही आसान सा सवाल एनटीएससी के एग्जाम में यहां पे पूछा है। आपको साफ पता चलेगा कि द हार्मोन नॉट सीक्रेटेड बाय ओवरी इज, आप इसको ऑप्शंस को पढ़ेंगे तो पहले देखते ही आपके दिमाग में स्ट्राइक हो जाएगा। फर्स्ट ऑप्शन इज टेस्टोस्टेरोन, सेकंड ऑप्शन इज ईस्ट्रोजन, थर्ड ऑप्शन इज प्रोजेस्टेरोन एंड फोर्थ ऑप्शन इज रिलैक्सिन। टेस्टोस्टेरोन एक मेल हार्मोन है और ओवरी के बारे में बात कर रहा है, यानी कि ये फीमेल्स के बारे में बात कर रहा है, तो ओवरी फीमेल का रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, तो ये तीनों हार्मोन फीमेल हार्मोनल हार्मोन है और टेस्टोस्टेरोन मेल हार्मोन है, तो ऑब्वियसली बात है कि मेल हार्मोन ओवरी से नहीं निकलेगा। तो आंसर करेक्ट देखने पे पता चलता है टेस्टोस्टेरोन एक ऐसा हार्मोन है जो इन चारों ऑप्शंस में से ओवरीज में से नहीं निकलेगा। आप देखोगे एस्ट्रोजन मेल फीमेल मेन फीमेल हार्मोन है जो ओवरी से होता है, थीका इंटरना से एस्ट्रोजन बाहर निकलता है, प्रोजेस्टेरोन भी कॉर्पस ल्यूटियम बनने के बाद बाहर निकलता है, रिलैक्सिन भी हमारी ओवरी से सीक्रेटेड होता है, परंतु टेस्टोस्टेरोन ओवरी से सीक्रेटेड नहीं होगा। तो इसका आंसर स्टूडेंट्स क्या जाएगा 31 का, करेक्ट आंसर इज फर्स्ट टेस्टोस्टेरोन व्हिच इज नॉट सीक्रेटेड फ्रॉम द ओवरीज ऑफ फीमेल। 37 का आंसर हो गया फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर 38 आपसे कहता है सूडोसिलोमेट एनिमल्स आर एसके हेलमेंथीस एनेलिड्स आर्थ्रोपोड्स एंड मोलस्क्स। ये सारे हमारे फाइलम्स हैं जो आपके सामने यहां पे चार ऑप्शंस दे रखे हैं। अब सबसे बड़ी बात होती है सूडोसिलोमेट, सिलोम के बारे में भी यहां पर बात कर रहा है ये, तो सूडोसिलोमेट हमें देखते ही पता चल जाएगा कि एनेलिड्स की अगर हम बात करें, एनेलिड्स डेवलप्ड इनवर्टिब्रेट से यहां से स्टार्ट हो जाते हैं, आर्थ्रोपोड्स और मोलस्क, तो एसके हेलमेंथीस एक क्लियर कट यहां पे होगा कि कैसा फाइलम है, ये एनिमल्स कैसे होते हैं, सूडो सिलोम। तो आंसर 38 का हो जाएगा नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 39 में पूछा है प्रोटोजोअन डिजीज इज, तो प्रोटोजोअन डिजीज की बात करें पहला ऑप्शन दे रखा है एड्स। एड्स आपको पता है कि किससे होता है, एड्स वायरस से होता है, एचआईवी वायरस से, लेप्रोसी दूसरा आंसर दे रखा है जो माइक्रोबैक्टीरियम से होगी, जॉइंडिस एक पैथोलॉजिकल है जिसके कॉजेस बहुत सारे हो सकते हैं, बट जनरली जॉइंडिस भी एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन से हो सकता है, और मलेरिया एक बहुत ही कॉमन सी डिजीज है जिसका आंसर जाएगा जिसका कॉजेटिव एजेंट होता है प्लाज्मोडियम, और प्लाज्मोडियम क्या है, प्लाज्मोडियम एक प्रोटोजोन है। तो करेक्ट आंसर 39 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4th, यानी कि मलेरिया। द डिजीज कॉज्ड बाय डेफिशिएंसी ऑफ विटामिन के, क्वेश्चन नंबर 40 हमारे सामने है, कौन सी ऐसी डिजीज है जो विटामिन के की डेफिशिएंसी से होती है। चार ऑप्शंस हमारे सामने दे रखे हैं, हेमोरेज, स्टर्लिटिस, रिकेट्स, स्कर्वी। इसमें से जैसे कि हमने पहले के क्वेश्चंस में भी देखा था, स्कर्वी विटामिन सी की कमी से होती है, रिकेट्स विटामिन डी की कमी से होता है, और स्टर्लिटी के लिए जो रिस्पॉन्सिबल विटामिन है वो है विटामिन ई। विटामिन के जो है, विटामिन के ब्लड क्लॉटिंग में काम आएगा, ब्लड क्लॉटिंग में कई कोगुलेशन फैक्टर्स को विटामिन के क्या करता है, एक्टिवेट करता है। तो यदि विटामिन के यहां पर कम है तो आप देख सकते हैं कि क्लॉटिंग डिले होगी, और क्लॉटिंग डिले होगी तो क्या होगा,
हीमोरेज होगा, हीमोरेज का मीनिंग होता है ब्लड का लॉस होना। तो विटामिन के की डेफिशिएंसी से कौन सी डिजीज हो सकती है, या मैं कहूं जनरली कौन सी कंडीशन हमें देखने को मिलेगी, तो आंसर करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर 1 यानी कि हीमोरेज। ओके थैंक यू स्टूडेंट्स, बेस्ट विशेष। हेलो स्टूडेंट्स, मैं जितेंद्र बाजिया सीएलसी सीकर से। अपन एनटीएससी 2019 स्टेज फर्स्ट का अपन पेपर सॉल्यूशन करेंगे, सेट का मैथ्स का, क्वेश्चन नंबर 41 to 60। क्वेश्चन नंबर 41, इफ वंस डिजिट एंड टेंस डिजिट ऑफ ए नंबर आर ए एंड बी रेस्पेक्टली, टू डिजिट नंबर डिफाइन इन 10 इनटू टेंस डिजिट प्लस वंस डिजिट, देन द नंबर इज 10b प्लस ए, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 42, इफ ए बी सी इज द स्ट्रेट लाइन एंड then the value of x in the given diagram will be, if ABC is a straight line then the value of angle 2x plus 4x plus 30 is 180, then 2x or 4x 6x equals to 180 minus 30, then 6x equals to 150 and x equals to 150 upon 6 equals to 25 degree, then the option is third. Question number 43, the sum of all internal angle of a heptagon is, heptagon side n equals to 7, then the internal angle is n minus 2 into 180, then 7 minus 2 into 180 is 5 into 180 equals to 900 degree, then option 4. Question number 44, if in a triangle ABC AB equals to AC, triangle ABC A, B, C, AB equals to AC and angle A is 70 degree. Equal side, opposite angles are equal, then AB equals to X, then C equals to X. Angle of sum is 180, then 70 plus X equals to 180. That means 2X equals to 180 minus 70. Then 2X equals to 110 or X equals to 55 degree. Then option is second. Question number 45, if the parameter of an equilateral triangle is 24 centimeter, parameter of equilateral triangle is 3a equals to 24 centimeter, that means a equals to 8 centimeter, then side is 8 centimeter, then the area will be, equilateral triangle's area is root 3 by 4 a square equals to root 3 by 4, a means side, 8 square equals to root 3 by 4 into 64, 16 times, that means 16 root 3 square centimeter, option first. Question number 46, if the volume of a cuboid is 3000 centimeter cube and area its base is 150 centimeter square, then the height of cuboid, cuboid area, base area into height equals to cuboid volume centimeter cube, then h equals to 3000 upon 150, 0 to 0, then h equals to 20 centimeter, option is third. Question number 47, if sin theta is 4 upon 5, then triangle is a b c and c is theta, sin theta is 4 upon 5, sin theta is perpendicular upon hypotenuse, that means 4 and 5, then BC, PH square minus P square equals to B square is 3, then tan theta equals to perpendicular upon base, 4 upon 3, next cos theta is base upon hypotenuse, 3 upon 5, sec theta, sec theta is hypotenuse upon base, 5 upon 3, and cot theta is base upon height, that means 3 upon 4. Then the question is 4 into tan theta, tan theta is 4 upon 3 minus 5 cos theta, 5 into cos theta is 3 upon 5 upon sec theta is 5 upon 3 plus cot theta, 4 into cot theta is 3 upon 4, 4
4 to 4, 5 to 5 cancel. That means 16/3 -3/5/3 +3. Equals to LCM is 3. Then 16 - 9 LCM is 3. 5 + 9. 3 to 3 cancel. That means 16 - 9. That means 7/5 + 9. 14. Equals to 1/2. Option is 4. Question number 48. How much time the minute hand of clock will take to describe in angle of 2π/3? Angle of 2π/3, that means 2 × 180/3. That means 60 × 2, 120 minute. Minute hand, 1 minute is 6 degrees. That means 120/6 equals to 20 minute. Option is second. Question number 49. If the lowest common multiple LCM of A and 510, one number A, first number and second number equals to LCM into HCF. That means A into 510 equals to LCM is 23,460 into HCF is 2. That means A equals to 23,460 × 2/510. 502 cancel, 46 times. That means A equals to 46 × 2. That means A equals to 92. Option is first. Question number 50. Discriminant of a quadratic equation 2√2(x²) + 4x + √2 equals to 0. That means 2√2(x²) + 4x + √2 equals to 0. That means A equals to 2√2, B equals to 4, and C equals to √2. That means value of B² - 4AC equals to B², that means 4² - 4, A value is 2√2 and C value is √2. That means 4² = 16 - 4 × 2 = 18 × 2 = 16, 16 - 16 = 0. That means option is first. Question number 51. How many multiple of 3 are 3 and between 20 and 200? 20 is first multiple is 21, second is 24, and last multiple is 198. That means A equals to 21, D, this question is AP, then D equals to 3, and AN, last number is 198. Formula is AN equals to A plus N minus 1 into D. That means 198 equals to A is 21 plus N minus 1 into 3. That means 198 minus 21 equals to N minus 1 into 3. 1771 equals to N minus 1 into 3. This is 17/3 equals to N minus 1. Is 59 equals to N minus 1. That means N equals to 60. Option third. Question number 52. The value of cos 0 degree plus sin 45 degree plus sin 30 sin 90 minus cos 45 plus cos 60 degree will be. That means cos 0. Cos 0 is value 1 plus sin 45 is 1/√2 plus sin 30. Sin 30 means 1/2. Sin 90, 1 minus cos 45, 1/√2 plus cos 60 plus 1/2. Then the value of 1 + 1/2 + 1/√2 and 1 + 1/2 - 1/√2. Then the value of 1 + 1/√2, 3/2 plus 1/√2. 1 + 1/2, 3/2 minus 1/√2. Then a plus b is a² - b² a² that means first square 9/4 minus b² 1/√2² that means 1/2. LCM is 4. 9 - 2 - 2 equals to 7/4. Option is 4. Question number 53. If the ratio of length of vertical rod and the length of its shadow is 1:1, then the angle of elevation of sun is. If ratio is 1:1,
then the angle evolution angle is 45 degree. Option second. Question number 54. Cardinal format by the vertex 14, minus 54, minus 5, minus 3, and 1, minus 3 will be. When the cardinal format A, B, C, and D. A is 14, B is minus 54, C is minus 5, minus 3, and D. D is 1 or minus 3, 1 or minus 3. Then length of AB, AB calls to root x2 minus x1 whole square plus y2 minus y1 whole square. In distance formula, that means root x2, x2 is minus 5 minus x1 is 1 whole square plus y2, y2 is 4 minus y1 is 4 whole square. That means 5 minus 1, minus 6 minus 6 square is 36 plus 0. That means 6, AB equals to 6. That's like BC, BC equals to minus 5 x2 minus x1 plus 5 square plus y2, y2 is 4 minus 3 minus 4 square. That means minus 5 plus 5 is 0 plus minus 3 minus 4 is minus 7, minus 7 square is 49. Then the value is 7, BC equals to 7. CD, CD equals to root CD, x2 1 minus 5, we have minus 5, 1 plus 5 square plus minus 3 plus 3 square. That means CD equals to 5, 6, 6, 36 plus 0, then CD equals to 6, and AD. AD equals to x2 minus x1 minus 1 minus 1 square plus minus 4 minus 3 minus 4 square. That means AD equals to 0 minus 3 minus 4 is 7. That means 49, or AD equals to 7. Then AB equals to CD and BC equals to AD. Opposite sides are equal in rectangle and parallelogram. Then option is rectangle. Question number 55. The point of concurrence of the three internal angle bisector of a triangle is called cocenter and incenter. That means bisector of angle is called point is incenter. Incenter. Bisector of angle is points are called in center. Option 4. Question number 56. The area of two similar triangles is 36 cm square and 81 cm square respectively. If the median of smaller triangle is 12 cm, then the corresponding median of the lateral triangle is. That means triangles area ratio of triangle equals to median ratio square, then 36 upon 81 equals to 12 upon median whole square. That means root 36 upon 81 equals to 12 upon m, and 36 root 6 upon 9 equals to 12 upon m. Then m equals to 12 into 9 upon 6. 2 times 9 into 2 equals to 18 centimeter. Option is second. Next. Question number 57. In the given figure, BC is the diameter of circle. B angle BAO is 60 degree. BAO is 60 degree. Then OB and OA, the radius of circle. Then OA equals to OB. So OB is 60 degree. Angle A is 60, then OB equals to 60 degree, and the AC is the chord. If B is 60 degree,
then D is 60 degree, then the angle ADC is 60 degree, option third. Question number 58, find the area of the shadow portion in the finger given below where ABC is the square of 28 cm. That means ABC is 28 cm. Then the radius of circle is 7 cm. 28 by 4 equals to 7 cm. Then the area of circle. Area of circle pi r square. That means 22 by 7 r. 7 into 7. 7 to 7 cancel. 22 into 7. 154 cm square. That means 4 triangle, 4 circle, 1, 2, 3, 4. Then the area of all circle equals to 4 into 154 equals to 16,126 centimeters square. And the area of square equals to side square. That means 28 into 28 equals to 784 centimeters square. Area of shadow equals to area of square minus 4 into area of circle. That means 784 minus 616 equals to, then the area will be 168 centimeters square. Option number 4. Question number 59. The mean of first 8 prime number is, prime number is 2 plus 8. Question number, ek bar band kar. Continue. Question number 59. The mean of first 8 prime number is prime number 2 plus 3 plus 5 plus 11 plus 7. Question number 59. The mean of first 8 prime number is, prime number start from 2. 2 plus 3 plus 5 plus 7 plus 11 plus 13 plus 17. Plus 19 upon 8 number, that means upon 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. The sum of all number, 2 plus 3, 5, 5 plus 5, 10, 10 plus 7, 17, 17 plus 11, 28, 28 plus 13, 41, 41 plus 7, 58, 58 plus 19, 77. That means equals to 77 upon 8. 77 upon 8, that means 9 times 9.5. 6 times 2 or 5. That means option is first. Mean of first at prime number is option first. A dice is thrown once. The probability of getting in even number on the dice throw, then the all result is 6. And even number is 3. Then the probability of even number is 3 upon 6 equals to 1 by 2. Option is third. Thank you. Hello students, good morning, how are you? कैसे हो सारे? मैं नरेंद्र राठौड़ SST से हूँ. आज अपन NTSC phase first 2019 के SST के पेपर को सॉल्व करेंगे, सोशल साइंस को, जो क्वेश्चन नंबर 61 to 100 होता है. तो क्वेश्चन नंबर 61 सॉल्व कर रहे हैं अपन अभी. Who of the following was not the courtier of Kanishk? Kanishk का courtier कौन नहीं था, दरबारी कौन नहीं था? चारक, नागार्जुन एंड अशोक घोषा, ये तीनों जो है ये समकालीन रहे हुए हैं, उस कंटेम्प्रेरी हैं, उसी टाइम के रहे हुए हैं. अपन बात करेंगे मेगस्थनीज. मेगस्थनीज जो है चंद्रगुप्त मौर्य के कर्टियर रहे थे, इसलिए कनिष्क के कर्टियर नहीं रहे हुए. करेक्ट आंसर हो जाएगा मेगस्थनीज. नेक्स्ट क्वेश्चन है, हु वॉज द राइटर ऑफ मुद्रा राक्षस? मुद्रा राक्षस के राइटर कौन है? कालिदास नहीं है, अमर सिंह भी नहीं है, एंड शुद्रक ये भी नहीं है. तो विशाखा दत्ता इसका करेक्ट आंसर होगा. विशाखा दत्ता वॉज द राइटर ऑफ मुद्रा राक्षस, बिकॉज कालिदास ने अभिज्ञान शकुंतलम एंड रघुवंशम जैसे कुछ लिखे हैं, अपने लेख लिखे हैं. अमर सिंह एक फेमस लेक्सिकोग्राफर थे, जबकि शुद्रक जो है इन्होंने मृच्छकटिकम नाम से एक रचना लिखी है. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा विशाखा दत्ता, जिन्होंने मुद्रा राक्षस लिखी है. द फोर्थ बुद्धिस्ट कॉन्फ्रेंस वॉज ऑर्गेनाइज ड्यूरिंग द रीजन ऑफ विच रूलर? जी, फोर्थ बुद्धिस्ट कॉन्फ्रेंस कुंडलवन कश्मीर में कनिष्क के रूल में ऑर्गेनाइज की गई थी. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा कनिष्क. कनिष्क इज द करेक्ट आंसर. वेयर इज द जंतर मंतर सिचुएटेड? जंतर मंतर इंडिया में 5 प्लेसेस पर है. सवाई जयसिंह द्वितीय ने जो बनवाए थे जंतर मंतर, इनमें अपन बात करें जयपुर के अलावा, तो दिल्ली में है,
वाराणसी में है, मथुरा में है और उज्जैन में है। तो अपन ये ऑप्शन देखें तो सीकर, अजमेर, जयपुर एंड बीकानेर इसके ऑप्शन आ रहे हैं, तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा जयपुर, करेक्ट आंसर रहेगा जयपुर। विच वन ऑफ द फॉलोइंग इंसिडेंट्स हैपेंड फर्स्ट, कौन सा इंसिडेंट सबसे पहले हैपन हुआ था। अपन देखें सबसे पहला है नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट की बात करें तो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट हुआ था 1922, ये टाइम रहा था। उसके बाद क्विट इंडिया मूवमेंट है जो कि 1942 में स्टार्ट हुआ था। इसके बाद है साइमन कमीशन, ये आया था 1927 में, आपको ध्यान हो 1927। और लास्ट में है पर्सनल सत्याग्रह, ये जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हुआ था तो इंडियंस ने कहा था कि हमें इन्वॉल्व नहीं होना, ब्रिटिशर्स जबरदस्ती इन्वॉल्व करना चाह रहे थे, उन्होंने मोटिवेट भी किया था इंडियंस को। तो ये पर्सनल सत्याग्रह जो है ये हुए हैं मोस्टली 1939, बिकॉज 1939 के बाद सेकंड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हुआ था तो 1939 के बाद हुआ है। तो सबसे फर्स्ट में यदि बात अपन करें तो फर्स्ट आएगा नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, करेक्ट आंसर हो जाएगा नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है विच वन ऑफ द फॉलोइंग वॉज नॉट रिलेटेड टू द सीकर पिजेंट मूवमेंट, सीकर पिजेंट मूवमेंट से रिलेटेड कौन नहीं है। तो अपन देखें राम जिनके नाम के साथ जुड़ा हुआ है वो सारे लोग इसमें इन्वॉल्व हैं, चैतराम, तुलछाराम, टीकूराम, देवलाल जो नाम है लास्ट का, देवलाल इसके पार्ट नहीं थे, तो ये तीनों इसके पार्ट हैं, देवलाल इसके पार्ट नहीं है, करेक्ट आंसर हो जाएगा देवलाल। मैथ लिस्ट फर्स्ट विद लिस्ट सेकंड एंड सेलेक्ट द करेक्ट आंसर बाई चूजिंग करेक्ट आंसर फ्रॉम द गिवन कोड्स, यस लिस्ट फर्स्ट को लिस्ट सेकंड से मैच करना है, नाउ वी आर मैचिंग। फ्लाइंग शटललूम, फ्लाइंग शटललूम अपने को पता है कि जोन के ने बनाई थी, जोन के द्वारा बनाई हुई है, तो अपन इसको मैच कर देते हैं फ्लाइंग शटललूम को, ये लो जी ये फोर्थ हो गया। इसके बाद में है स्पिनिंग जेनी, स्पिनिंग जेनी जो है ये बनाई हुई है जेम्स हार्ग्रीव्स की, ये लो जी जेम्स हार्ग्रीव्स ने मैच कर दिया। इसके बाद आता है वाटर फ्रेम, वाटर फ्रेम बनाई है रिचर्ड ओकराइट ने, ये लास्ट ईयर एनटीएस एग्जाम में पूछा गया था। इसके बाद म्यूल, म्यूल बनाई है सैमुअल क्रॉम्पटन, ये लो जी। तो ऑप्शन का सिक्वेंस हो जाएगा फोर्थ थर्ड सेकेंड एंड फर्स्ट, किसमें दे रखा है फोर्थ थर्ड सेकेंड एंड फर्स्ट, ये लो जी फोर्थ, ये करेक्ट आंसर रहेगा इसका, क्योंकि फ्लाइंग शटल लूम जो है जॉन कैसे रिलेटेड होगी, स्पिनिंग जेनी जेम्स हार्ग्रीव्स, वाटर फ्रेम रिचर्ड ऑकराइट एंड म्यूल सैमुअल क्रॉम्पटन से रिलेटेड है, सो आंसर करेक्ट हो जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट करेक्टली मैच्ड, रोपड़ पंजाब, जी करेक्टली मैच्ड है, रोपड़ पंजाब में ही है, लोथल हरियाणा, जी लोथल हरियाणा से रिलेटेड नहीं है, लोथल जो है ये एक्चुअली गुजरात में लोकेटेड है, तो लोथल गुजरात रहेगा, रंगपुर गुजरात से है, कालीबंगा राजस्थान से ऑलरेडी मैच है, तो लोथल हरियाणा जो है ये यहाँ पे मैच नहीं कर रहा है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा लोथल हरियाणा। विच रूलर ऑफ भरतपुर इज कॉल्ड द प्लेटो ऑफ द जाट कास्ट, जाट कास्ट का प्लेटो किस रूलर को कहा जाता है, अपन सारे जानते हैं सूरजमल जो है उनको जाट कास्ट का प्लेटो माना जाता है, हालांकि इसी रियासत से रिलेटेड बदन सिंह भी है, चूड़ामन भी है, लेकिन राजा सूरजमल जो है उनको प्लेटो ऑफ द जाट कास्ट कहा जाता है, करेक्ट आंसर हो जाएगा सूरजमल। आफ्टर द एंड ऑफ फर्स्ट वर्ल्ड वॉर विच ट्रीटी वॉज मेड विद जर्मनी, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जर्मनी के साथ वर्सिलस की ट्रीटी की गई थी, बाकी ट्रीटीज देखे अपन, ट्रीटी ऑफ वर्सिलस जो है वो करेक्ट आंसर है इसका, ये काफी फेमस ट्रीटी रही हुई है, ऐसा कहा जाता है कि दिस वॉज द पीस ट्रीटी फॉर नेक्स्ट 20 ईयर्स, 20 ईयर्स के बाद वर्ल्ड वॉर होना ही था यह सुनिश्चित था, पहले से प्रायोजित था, तो ट्रीटी ऑफ वर्सिलस इज द करेक्ट आंसर। Who was the publisher of संवाद कौमुदी, संवाद कौमुदी के पब्लिशर हैं राजा राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय ने संवाद कौमुदी लिखी है, बाकी सारे इससे रिलेटेड नहीं है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा राजा राम मोहन राय सेकंड ऑप्शन। ओके, विच प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया कॉल्ड मल्टीपर्पज वाटर प्रोजेक्ट एज द टेम्पल ऑफ मॉडर्न इंडिया, मल्टीपर्पज वाटर प्रोजेक्ट जो है उनको पंडित जवाहरलाल नेहरू ने टेम्पल्स ऑफ मॉडर्न इंडिया कहा हुआ है, तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा। रबी का रोपीज, अपने को पता है कि रबी जिसका सोइंग टाइम अपन ये मानते हैं अक्टूबर नवंबर टू फेब मार्च तक मान लिया करते हैं अपन, तो इस टाइम में राइस नहीं होता, राइस एक खरीफ क्रॉप है, मेज भी खरीफ क्रॉप है, सोयाबीन भी खरीफ क्रॉप है, तो ग्राम जो है चना ये एक रबी क्रॉप है, तो सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा इसमें, ग्राम चना ये एक रबी क्रॉप है। विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज कॉपर माइन सिचुएटेड इन राजस्थान, राजस्थान में सिचुएटेड कॉपर माइन की बात करें अपन तो खेतड़ी जो है, खेतड़ी कॉपर माइन है, अपने को पता है खेतड़ी काफी फेमस कॉपर माइन्स रही हुई है पहले भी और अब भी इसमें प्रोडक्शन जारी है, तो खेतड़ी और सिंघाना ये दोनों जो है ये कॉपर माइन्स के लिए फेमस है, करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट आता है मैथ्स लिस्ट फर्स्ट विद लिस्ट सेकंड एंड सेलेक्ट द करेक्ट आंसर यूजिंग द कोड्स गिवन बिलो, लिस्ट फर्स्ट में दे रखा है आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज एंड स्टेट दे रखे हैं सेकंड लिस्ट में, तो फर्स्ट है दुर्गापुर, तो दुर्गापुर रिलेटेड है वेस्ट बंगाल से, दुर्गापुर को अपन ने मैच कर दिया वेस्ट बंगाल से, जी दुर्गापुर को वेस्ट बंगाल से मैच किया। इसके बाद राउरकेला है उड़ीसा से रिलेटेड, उड़ीसा में है राउरकेला, तो राउरकेला हो जाएगा मैच ओडिशा के साथ।
भिलाई, भिलाई रहेगा छत्तीसगढ़ में, भिलाई है छत्तीसगढ़ में, तो भिलाई छत्तीसगढ़ से रिलेट कर देते हैं अपन। और लास्ट में बचता है बोकारो, बोकारो सिचुएटेड है झारखंड में, तो ये मैच करेगा झारखंड से। तो ऐसा जिसमें फर्स्ट के साथ, ए के साथ फोर्थ ऑप्शन आ रहा है, फिर थर्ड, फिर सेकंड, फिर फर्स्ट, कौन सा आ रहा है? फर्स्ट ऑप्शन आ रहा है जिसमें दे रखा है फोर्थ, थर्ड, सेकंड एंड फर्स्ट, तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज द हाईएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी डिस्ट्रिक्ट ऑफ राजस्थान। अपन पढ़ते हुए आ रहे हैं कि राजस्थान का हाईली पॉपुलेटेड, हाईली पॉपुलेशन डेंसिटी वाला जो डिस्ट्रिक्ट है वो है जयपुर, क्योंकि जयपुर सिटी एंड रूरल दोनों तरह से अपन काउंट करें तो जयपुर काफी पॉपुलेटेड है और डेंस है, तो इसमें हो जाएगा जयपुर। भरतपुर, दौसा, अलवर नहीं होकर के करेक्ट आंसर रहेगा इसका जयपुर। न्यू मैंगलोर सी पोर्ट इज लोकेटेड इन विच स्टेट ऑफ इंडिया? कर्नाटका, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल एंड महाराष्ट्र। जी, मैंगलोर जो है ये बेंगलोर से 90 किलोमीटर अहेड आगे सिचुएटेड है और ये कर्नाटक डिस्ट्रिक्ट में है, तो न्यू मैंगलोर जो पोर्ट है, सी पोर्ट, ये भी कर्नाटका में ही सिचुएटेड है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा कर्नाटका। यस, फर्स्ट आंसर इज करेक्ट। विच ऑफ द फॉलोइंग इज एन एटॉमिक एनर्जी मिनरल? एटॉमिक एनर्जी मिनरल की बात करें अपन तो यूरेनियम आ जाएगा, इसके अलावा लिथियम भी आता है, बेरिलियम आता है, तो इनमें से अपने को ऑप्शन में मिल जाता है बेरिलियम, क्योंकि कोल, पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस ये तीनों ही जो है वो नेचुरली है, और ये बेरिलियम जो है ये एटॉमिक एनर्जी के फॉर्म में काम में लिया जाता है, इसलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा बेरिलियम। विच ऑफ द फॉलोइंग रिवर फॉल्स इन द अरेबियन सी? जी, अरेबियन सी में पेनिनसुलर की जो रिवर्स गिरती हैं जाकर के फॉल होती हैं, उनकी यदि बात अपन करें तो नर्मदा और तापी या ताप्ती, इन दोनों का ही नाम आता है, बाकी इसके अलावा गोदावरी होगी, महानदी होगी, कृष्णा होगी, कावेरी होगी, इन सारी रिवर्स का वेस्टर्न घाट से निकलने के बाद फॉल जो है वो जाकर के बे ऑफ बंगाल में होता है, इसलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ताप्ती फर्स्ट, जो कि वेस्टर्न घाट से निकलने के बाद ये अरेबियन सी में जाकर के डंप होती है। व्हाट इज माउट? रेनफॉल नियर द मलाबार कोस्ट इन समर सीजन। वार्म विंड्स व्हिच ब्लो इन राजस्थान इन समर सीजन। रेनफॉल ड्यू टू मेडिटेरेनियन साइक्लोन इन विंटर सीजन। साइक्लोन्स ऑफ द अरेबियन सी, यस, थर्ड इज करेक्ट आंसर। माउट जो है ये विंटर सीजन में होने वाली एक मेडिटेरेनियन साइक्लोन्स की वजह से होने वाली बारिश होती है, तो करेक्ट आंसर रहेगा इसका रेनफॉल ड्यू टू मेडिटेरेनियन साइक्लोन्स इन विंटर सीजन, थर्ड इज करेक्ट आंसर। विच ट्री इज नोन एज कल्प वृक्ष इन राजस्थान? राजस्थान का कल्प वृक्ष खेजड़ी को कहा जाता है, अपन सबको पता है, तो खेजड़ी इज नोन एज द कल्प वृक्ष ऑफ राजस्थान, तो ऑप्शन फोर्थ इज द करेक्ट, फोर्थ, खेजड़ी। अमंग द फॉलोइंग हु इज सपोर्टर ऑफ द प्लुरलिस्टिक थ्योरी ऑफ डेमोक्रेसी? डेमोक्रेसी की प्लुरलिस्ट थ्योरी का जो सपोर्टर है या थिंकर है, उनमें दिन बात करें जे एस मिल, टी एस ग्रीन, होब्स एंड एच जेलास्की। हालांकि बाकी तीनों फर्स्ट, सेकंड, थर्ड जो है ये भी डेमोक्रेसी से ही रिलेटेड है, इन लोगों ने भी डेमोक्रेसी से रिलेटेड ही थॉट्स जो है वो दिए हैं, बट एस जेलास्की जो है इन्होंने प्लुरलिस्टिक थ्योरी को बल दिया है, इस पर इन्होंने ज्यादा जोर दिया है, तो अपने यहाँ पे सपोर्ट की बात करें तो एच जे लास्की जो है करेक्ट ऑप्शन होगा, एच जे लास्की, फोर्थ ऑप्शन। हु डिसाइड्स वेदर अ बिल इज मनी बिल और नॉट? कोई भी बिल मनी बिल है या नहीं है ये कौन डिसाइड करता है? तो अपन देखें, फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर जी नहीं करता, प्रेसिडेंट भी नहीं करते, स्पीकर ऑफ लोकसभा, जी हाँ, स्पीकर ऑफ लोकसभा जो है ये डिसाइड करते हैं कौन सा बिल मनी बिल है और नॉट, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्ड, लोकसभा, स्पीकर ऑफ लोकसभा। Who has the right to declare a subject of the state list of national importance? National importance के लिए subject of state list of national importance. National importance के जो issues होते हैं उनको state list में declare करना है, state list में mention करने का जो work होता है ये करती है राज्यसभा। ये राज्यसभा का सोलेमन राइट होता है, यूं कहें कि राज्यसभा का स्पेशल राइट होता है आर्टिकल 249 एंड 312 अकॉर्डिंग टू ये राइट्स एंड स्पेशल राइट्स। तो यहाँ पे राज्यसभा जो है करेक्ट आंसर होगा, राज्यसभा फर्स्ट इज करेक्ट आंसर। At present, how many high courts are there in India? जी, at present, India में 24 high courts है, हालांकि 25 है, लेकिन book में अभी 24 दे रखा है, इसलिए 24 high courts होंगे। 25 जो है त्रिपुरा का नया high court अभी launch हो चुका है, but according to question अपन 24 को मानेंगे, 24 है second option, तो 24 is the correct option, okay? Which of the following are included in the state government? State government में क्या include? State government, गवर्नर, कैबिनेट एंड चीफ मिनिस्टर। जी हाँ, चीफ मिनिस्टर जो है वो कैबिनेट के पार्ट होते हैं, गवर्नर पार्ट होता है, कैबिनेट इसका पार्ट है, बट चीफ मिनिस्टर कैबिनेट की एक पार्ट है। जुडिशियरी, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशियरी, जुडिशियरी जो है वो स्टेट गवर्नमेंट का पार्ट नहीं होती, अपने को पता है। स्टेट लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशियरी, अगेन यही आ रहा है कि जुडिशियरी स्टेट लेजिस्लेचर का पार्ट नहीं होती, स्टेट गवर्नमेंट का पार्ट नहीं होती है। फोर्थ ऑप्शन है कैबिनेट, स्टेट लेजिस्लेचर एंड गवर्नर। जी हाँ, ये करेक्ट आंसर होगा, कैबिनेट जिसमें सीएम भी आ जाते हैं, इसके अलावा स्टेट लेजिस्लेचर हो गया एंड गवर्नर हो गया, तो ये इसका करेक्ट आंसर रहेगा फोर्थ, कैबिनेट, स्टेट लेजिस्लेचर एंड गवर्नर, इट्स करेक्ट आंसर।
Under which article of the constitution each high court has been established as a court of record? Court of record. Court of record के according ये होता है कि high court का जो high court या supreme court जो होता है उसका decision जो होता है उसको as a record maintain करने का काम होता है। ये article 215 maintain करता है। Article 215 में clear किया हुआ है कि court of record जो है वो established रहेगा high court के under में। तो article 215 is the correct answer. Which fundamental right is given by the constitution of India to protect all fundamental rights? सारे के सारे फंडामेंटल राइट्स जो हैं इनको प्रोटेक्ट करने का राइट ह्यूमन बीइंग को मिलता है वो मिलता है राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रिमेडीज। किसी भी तरह के फंडामेंटल राइट को यदि ब्रीच किया जा रहा है या ह्यूमन बीइंग का राइट यदि ब्रीच हो रहा है तो ऐसे में उसे फाइनली राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रिमेडीज के अकॉर्डिंग उसे जो भी है न्याय मिलना होता है जस्टिस मिलना होता है वो मिलता है। तो करेक्ट आंसर रहेगा राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रिमेडीज। द हाईएस्ट यूनिट ऑफ पंचायत राज सिस्टम इज, पंचायती राज सिस्टम जो है इसमें थ्री टीयर सिस्टम होता है। लोअर जो सिस्टम होता है वो ग्राम पंचायत का होता है, इसके बाद ग्राम पंचायत के बाद पंचायत समिति होती है, और इसका हायर जो या सबसे यूं कहें कि हाईएस्ट जो यूनिट होती है इस लेवल की वो होती है जिला परिषद। तो जिला परिषद इज द करेक्ट आंसर, फर्स्ट इज करेक्ट आंसर। व्हेन वाज द मिनिमम एज ऑफ 18 इयर्स फॉर फ्रेंचाइज इंप्लीमेंटेड इन इंडिया? इंडिया में वोटिंग के लिए यूं कहें वोटिंग के लिए 18 एज जो डिसाइड की गई थी मिनिमम, ये 1988 में बिल पास हुआ था, 1989 में इसको इंप्लीमेंट किया गया था। करेक्ट आंसर हो जाएगा इसमें फोर्थ, 1989। हालांकि बिल जो है 1988 में पास हो गया था बट इसको इंप्लीमेंट होने में साल भर लग गया, तो ये 1989 में जाकर के इंप्लीमेंट हुआ था। करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्थ। विच इंडियन पॉलिटिशियन प्लेड एन इंपॉर्टेंट रोल टू मेक नॉन अलाइनमेंट एज ए मूवमेंट? जी हाँ, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट को बनाने में एक बड़ा योगदान दिया था, आपने आप सबको बताया। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू इज द करेक्ट आंसर, यस फर्स्ट इज करेक्ट आंसर। मैच लिस्ट फर्स्ट विद लिस्ट सेकंड एंड चूज द करेक्ट कोड फ्रॉम द गिवन कोड्स। लिस्ट फर्स्ट एंड लिस्ट सेकंड। फर्स्ट है परमानेंट चेयरमैन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद वॉज द परमानेंट चेयरमैन ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, तो मैच कर देते हैं अपन, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सेकंड से मैच कर रहा है जी। सेकंड लीगल एडवाइजर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के लीगल एडवाइजर थे बी एन राव, बी एन राव दे रखा फर्स्ट ऑप्शन में, अपन बी को मैच कर देते हैं फर्स्ट से। चेयरमैन ऑफ द ड्राफ्टिंग कमेटी, डॉक्टर बी आर अंबेडकर वाज द चेयरमैन ऑफ ड्राफ्टिंग कमेटी, डॉक्टर बी आर अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर जी हाँ। थर्ड को अपन ने फोर्थ से, सी को अपन ने फोर्थ से मैच कर दिया। टेम्पररी चेयरमैन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, दो दिन के लिए रहे थे डॉक्टर सचिदानंद सिन्हा, तो इनको अपन कनेक्ट कर देते हैं थर्ड से। तो फर्स्ट ए में करेक्ट ऑप्शन होगा सेकंड, एम ए सेकंड यहां पे आ रहा है। इसके बाद लीगल एडवाइजर ऑफ बी, बी करेक्ट हो रहा है फर्स्ट के अकॉर्डिंग जी हाँ, हो गया। सी, सी मैच कर रहा है फोर्थ से जी, और डी मैच कर रहा है, डी मैच कर रहा है थर्ड से सचिदानंद सिन्हा, तो इसमें ऑप्शन हो जाएगा सेकंड करेक्ट, सेकंड इज द करेक्ट ऑप्शन। द नेशन विद द कैपिटलिस्ट इकोनॉमी इज, कैपिटलिस्ट इकोनॉमी के नेशंस की बात करें अपन तो रशिया और चाइना जो है, बुल्गारिया भी शामिल है इसमें, ये वो नेशंस हैं जो स्टार्टिंग में सोशलिस्ट इकोनॉमी को फॉलो करते थे। हालांकि चाइना आज भी ऐसा नेशन है जो टोटली सोशलिस्ट इकोनॉमी को फॉलो करता है, बट अभी जैसे रशिया है तो रशिया ने भी यूएसएसआर के बाद चेंज कर लिया अपना पैटर्न, और ये भी मिक्स दिया यूं कहीं कैपिटलिस्ट इकोनॉमी को फॉलो करने लग गया। तो जापान एक ऐसा नेशन है जो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी को फॉलो करता है, सोशलिस्ट इकोनॉमी को फॉलो नहीं करता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसमें जापान। द व्हाइट रिवोल्यूशन इज रिलेटेड टू, अपन सबको पता है व्हाइट रिवोल्यूशन जो है वो मिल्क के प्रोडक्शन से रिलेटेड है, तो मिल्क रिलेटेड, मिल्क इसमें आ रहा है सेकंड, प्रोडक्ट प्रोडक्शन ऑफ मिल्क सेकंड इज द करेक्ट ऑप्शन। द इंस्टीट्यूशन कैलकुलेटिंग नेशनल इनकम इन इंडिया, नेशनल इनकम को कैलकुलेट और कंप्यूट करने वाले इंस्टीट्यूट जो है इंडिया में वो है सेंट्रल स्टेटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन, अपन सबको पता है सीएसओ, सेंट्रल स्टेटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन जो है वो नेशनल इनकम कंप्यूट करती है इंडिया में, तो ऑप्शन हो जाएगा फर्स्ट करेक्ट इसमें। द वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन वॉज एस्टेब्लिश्ड ऑन, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन WTO को एस्टेब्लिश किया गया था 1 जनवरी 1995, जो कि दे रखा है ऑप्शन नंबर थर्ड में, 1 जनवरी 1995, तो थर्ड ये इसका करेक्ट आंसर रहेगा। द रीजन ऑफ इन्फ्लेशन इन इंडिया इज, इन्फ्लेशन महंगाई होती है, तो इन्फ्लेशन के रीजन की बात करें अपन, रैपिड ग्रोथ इन एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन, नहीं एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन में यदि रैपिड ग्रोथ होगी तो इसे इन्फ्लेशन कंट्रोल होगी ना कि इंक्रीज होगी। रैपिड ग्रोथ इन इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में भी यदि ग्रोथ होती है तो ये भी इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने वाली बात होगी, कंपटीशन क्रिएट होगा मार्केट में और इससे इन्फ्लेशन कंट्रोल होगी। लो लेवल ऑफ पब्लिक एक्सपेंडिचर, यदि पब्लिक भी एक्सपेंडिचर लो लेवल का करेगी तो इससे भी इन्फ्लेशन इंक्रीज नहीं होगी, तो ये भी इसका कोज नहीं है, रीजन नहीं है।
नेक्स्ट है हाई लेवल ऑफ पब्लिक एक्सपेंडिचर. जी, पब्लिक एक्सपेंडिचर यदि हाई लेवल का रहेगा तो डिमांड बढ़ेगी, जब डिमांड बढ़ेगी तो ऑटोमेटिकली डिमांड के साथ साथ इन्फ्लेशन भी इंक्रीज होगी. तो ये रहेगा करेक्ट ऑप्शन इसका, हाई लेवल ऑफ पब्लिक एक्सपेंडिचर इज द करेक्ट आंसर, फोर्थ आंसर. द इंस्टीट्यूशनल सोर्स ऑफ क्रेडिट इज, क्रेडिट का इंस्टीट्यूशनल का मतलब है आरबीआई के रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करने वाला कौन सा सिस्टम है. इनमें से मनी लेंडर्स जी नहीं करते, अपनी खुद की पॉलिसीज होती है, इनकी खुद की टर्म्स एंड कंडीशंस होती है. सेल्फ हेल्प ग्रुप हालांकि पब्लिकली बनाया जाता है, लोग मिलकर के बनाते हैं ऐसे ग्रुप्स को सेल्फ के लिए, बट ये भी टोटली आरबीआई की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग नहीं चलता. कमर्शियल बैंक्स, जी हाँ, कमर्शियल बैंक्स को टोटल अपनी पॉलिसीज जो है वो आरबीआई की टर्म्स एंड कंडीशंस के अकॉर्डिंग फॉलो करनी पड़ती है, उन्हें निभाना पड़ता है. तो कमर्शियल बैंक जो है करेक्ट आंसर रहेगा. 100 क्वेश्चन. इन इंडिया केसेस ऑफ गुड मोर देन 1 करोड़ ऑफ रुपीज कैन बी फील्ड बाई द कंज्यूमर्स इन, ओके, इसमें अमाउंट की लिमिट फिक्स कर रखी है. इसमें अमाउंट अप टू 20 लाख तक यदि कोई भी मैटर होता है तो ये जाएगा डिस्ट्रिक्ट फॉर्म में. 20 लाख टू 1 करोड़ यदि ऐसा कोई केस है तो ये जाएगा यहाँ पे स्टेट कमीशन में, और मोर देन 1 करोड़ यदि किसी भी टाइप का कंपेंसेशन अमाउंट वाला कोई केस होता है तो ऐसे केसेस हमेशा जाते हैं नेशनल कंज्यूमर प्रोटेक्शन कमीशन में. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्थ, नेशनल कंज्यूमर प्रोटेक्शन कमीशन. थैंक यू.